आप भी अगर किसी भी प्रकार का साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हो तो दोस्तों आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। पहले तो दोस्तों आप अपना गूगल ओपन कीजिए। जैसे दोस्तों गूगल ओपन करेंगे तो दोस्तों यहाँ से आप किड्स का या दोस्तों आप किसी भी टेक्निकल पे वीडियो बनाते हो या दोस्तों आप कुकिंग से रिलेटेड वीडियो बनाते हो या दोस्तों आप कॉमेडी वीडियो बनाते हो तो दोस्तों यहाँ से हर चैनल के लिए दोस्तों साउंड इफेक्ट मिलेगा। दोस्तों मैं सिंपली तरीके से आपको बताऊंगा किड्स के लिए साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करते हैं। तो दोस्तों आप किसी भी प्रकार का साउंड इफेक्ट यहाँ से मंगवा सकते हैं, बट दोस्तों आपको यह ध्यान में रखना होगा मैं जैसे डाल रहा हूँ दोस्तों नेम वैसे ही आपको यहाँ पर डालना है। जैसे दोस्तों हम वेबसाइट से जो वेबसाइट से मंगाने वाले हैं दोस्तों उस वेबसाइट का नाम है pixabay.com। तो दोस्तों वहाँ से आप pixabay.com पहले डालिए। pixabay.com डालने के बाद दोस्तों आप सिंपली तरीके से किड्स वीडियो डालिए। यहाँ पर किड्स वीडियो दोस्तों जैसे आप यहाँ पर डालोगे ये देखिए यहाँ पर देखिए दोस्तों किड्स साउंड इफेक्ट फॉर NCS डालना है दोस्तों। जैसे दोस्तों फर्स्ट लिंक पर क्लिक करेंगे। फर्स्ट लिंक पर क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों आप सिंपली तरीके से यहाँ पर कुछ इस प्रकार का आपके सामने इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आने के बाद देखिए दोस्तों आपके सामने बहुत सारे ये साउंड इफेक्ट आ चुके हैं। दोस्तों आप किसी भी प्रकार का किसी भी चैनल चलाते हो दोस्तों तो आप यहाँ पर साउंड इफेक्ट पा सकते हो। तो देखिए दोस्तों आपको सिंपली तरीके से यहाँ पर pixabay.com आप अगर किड्स के लिए बनाते हो किड्स के लिए दोस्तों, और आप टेक्निकल में बनाते हो टेक्निकल, आप अगर दोस्तों कॉपी देखिए दोस्तों आपको सब ये कॉपीराइट फ्री मिलेंगे। आप दोस्तों कॉमेडी वीडियो बनाते हो तो कॉमेडी वीडियो भी मिलेंगे। तो दोस्तों यहाँ से आपको ये डाउनलोड कर लेना है। बहुत ही सिंपल और सरल तरीका बता रहा हूँ दोस्तों। चैनल पर नहीं तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। तो दोस्तों देखिए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ से आप कोई भी एक साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर लीजिए। देखिए दोस्तों ये पूरे साउंड इफेक्ट मैं यहाँ से देखिए यहाँ से डाउनलोड कर लेता हूँ। मुझे ये डाउनलोड करना है तो दोस्तों यहाँ पर किड्स के लिए मैं साउंड इफेक्ट यहाँ से डाउनलोड कर लेता हूँ। आप भी दोस्तों इसी प्रकार से किड्स के लिए साउंड इफेक्ट या आप दोस्तों जो भी चैनल का साउंड इफेक्ट बनाना चाहते हो और डाउनलोड करना चाहते हो दोस्तों यहाँ से कर सकते हैं। देखिए दोस्तों हमारे सिंपली से डाउनलोड हो चुका है। तो दोस्तों ये बहुत ही सरल और सिंपल तरीका है दोस्तों। ये देखिए बहुत सारे साउंड इफेक्ट है दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे।